ये बेचारी मुर्गी माँ बनने वाली होती है, लेकिन मुर्गी को अंडे देने के लिए कहीं पर भी जगह नहीं मिलती और मुर्गी के अंडे देने का समय काफी नजदीक आ जाता है। इसलिए मुर्गी अपना गांव छोड़कर जंगली जानवरों के इलाके में चली जाती है। फिर मुर्गी एक बड़े पहाड़ में घोंसला बनाकर रहने लगती है। फिर मुर्गी उसी घोंसले में अंडे देती है, जिनसे कुछ ही दिनों में बच्चे बाहर निकल आते हैं। बच्चों को बहुत तेज भूख लगती है और बच्चे अपनी माँ से खाना मांगने लगते हैं। बेचारी मुर्गी के पास अपने बच्चों को खिलाने के लिए कुछ नहीं होता। फिर मुर्गी अपने बच्चों के लिए पहाड़ों पर खाना लेने जाती है। तभी अचानक जंगल का खतरनाक टाइगर मुर्गी पर हमला कर देता है। इधर मुर्गी के बच्चे भूख के कारण चिल्लाते हुए अपनी माँ को ढूंढने लगते हैं और बच्चों को उनकी मरी हुई माँ मिल जाती है। फिर बच्चे अपनी माँ को देखकर बहुत रोते हैं, लेकिन अभी तक किसी ने इन्हें लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।